नमस्ते दोस्तों, आइए सब कोई मिल के खाना खाएंगे। मेरे वीडियो अगर पसंद आया सब्सक्राइब करिएगा। आइए चलो, ये है पालक बथुई और क्या बोलते हैं मुनगा की भाजी की सब्ज़ी है। और ये है आलू मटर बैगन टमाटर की सब्ज़ी है। ये है दाल, ये है पनीर की सब्ज़ी, रोटी है, चावल है, अमरा की अचार। आइए दोस्तों मिल के खाएंगे। आप लोग को अगर किसी को रेसिपी चाहिए तो मुझे कमेंट करना दोस्तों। बस दोस्तों यहीं पर मैं रहती हूँ। और अगर मेरा वीडियो अगर अच्छा लगे मुझे सपोर्ट करिएगा। नमस्ते।